तो दोस्तों जो ये रेसिपी है ना, आप इसे छोटे बच्चे को भी बना के दे सकते हैं, बड़े बुजुर्गों को भी बना के दे सकते हैं। 100% फ़ायदा देगी, एकदम रामबाण नुस्खा है। अगर आपको कमज़ोरी फ़ील हो रही है, आपके कमर में, घुटनों में लगातार दर्द है, आप बेड से नहीं उठ पा रहे या फिर आपको लगातार खाँसी आ रही, कोई भी दवा फ़ायदा नहीं कर रही है, सर्दी जुकाम से आप परेशान हैं, तो आप इस रेसिपी को रामबाण नुस्खे को ज़रूर ट्राई करिएगा। कभी-कभी क्या होता है, कोई भी दवा फ़ायदा नहीं देती है, तो हम घरेलू उपचार अपनाते हैं जो हमें जल्दी ही फ़ायदा दे देती है। इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रामबाण घरेलू उपचार शेयर किया है, जो आपको 100% फ़ायदा देगी। ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोई सर्दी जुकाम हो या फिर आपको कमज़ोरी फ़ील हो रही है तभी आप इस रेसिपी को ट्राई करें। आप पूरी शर्त इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, आपको ठंड से बचा के रखेगी, कोसों दूर रखेगी। लेकिन सबसे पहले हेलो दोस्तों, आपका स्वतंत्रता चैनल में कहो कैसे हो आप? तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस जलाकर कढ़ाई रख दिया, कढ़ाई पैन कुछ भी रख दीजिए। कढ़ाई को अच्छे से गर्म करने के बाद 1 चम्मच आप देसी घी डाल दीजिए। घी भी अच्छे से गर्म हो गई। फिर हमने यहाँ पे मखाना ऐड किया है। तो आप देख रहे हैं मखाने की साइज़ छोटे साइज़ की है, तो हमने छोटे साइज़ का मखाना लिया जानबूझ के। आपके पास जो भी मखाना हो डाल दीजिए। 1 कप लगभग हमने मखाना ऐड किया। फिर यहाँ पे हम ले रहे हैं आधा कप मिक्स ड्राई फ्रूट हमने काजू, बादाम, थोड़ा-सा नारियल लिया है कद्दूकस करके। फिर 3 चम्मच लगभग हमने यहाँ पे किशमिश ऐड कर दिया, मिक्स कर देंगे। गैस को हमने मीडियम कर दिया है, मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 1 से 1.5 मिनट के हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा लाल नहीं करना, बस हल्का सा जैसे कलर चेंज हो आप इसे निकाल लीजिए। जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि हम आपको जो वीडियो में दिखा रहे हैं आप वही लीजिए। कम या ज़्यादा आप ड्राई फ्रूट्स को भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हमने ले लिया है मिक्सर जार, आधा चम्मच मिक्सर जार में हम डाल देंगे जीरा। आधा चम्मच फिर आपको यहाँ पे ऐड करना है अजवाइन। 1 चम्मच लगभग हम सौंफ डाल देंगे। 3 से 4 आपको यहाँ पे साबुत लौंग डाल देना है। एकदम थोड़ा-सा आधा चम्मच से भी कम आपको यहाँ पे ऐड करना है दालचीनी का पाउडर। अगर आपका दालचीनी का पाउडर नहीं है तो आप दालचीनी का स्टिक भी डाल सकते हैं। 1 चम्मच भर के आपको लेना है यहाँ पे सोंठ का पाउडर। अगर आपका सोंठ का पाउडर नहीं है, एकदम फ्रेश ताज़ा अदरक लीजिए, उसे अच्छे से साफ करके, छील करके, कद्दूकस करके डाल दीजिए। फिर आपको 1 चम्मच भर के लेना है हल्दी पाउडर और सोंठ पाउडर की मात्रा आपको सेम रखनी, बराबर रखनी है। 2 हमने हरी इलायची डाल दिया क्रश करके, 4 से 5 चम्मच पानी डालकर इन मसालों को हम बारीक पीस लेंगे। याद रखिएगा मसालों को एकदम बारीक पीसना है। तो मसालों को हमने यहाँ पे पीस लिया है, एकदम बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। मसाला को हमने बाउल में निकाल लिया, साथ में थोड़ा-सा पानी डालकर जार को भी साफ कर लेंगे। फिर गैस जलाकर हमने सेम वही कढ़ाई को गरम कर लिया। 1 चम्मच हमने देसी घी ऐड कर दिया है। घी को अच्छे से गरम कर लीजिए। जब घी गरम हो जाए, जो आपने मसाला तैयार किया था, उसे आप कढ़ाई में डाल दीजिए। साथ में थोड़ा-सा पानी डाल दिया। गैस को हमने मीडियम रखा, मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम इसे अच्छे से भूनेंगे, तब तक भूनेंगे जब तक इसका सारा पानी अच्छे से सूख न जाए। पहले इसे अच्छे से भून लेते हैं। रेसिपी का एक तरीका हम आपके साथ और शेयर करना चाहते हैं। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट बहुत ही कम है तो आप क्या करिएगा, थोड़ा-सा आप गेहूँ का आटा ले लीजिएगा। जब आप मसाला भूने ना, उसी समय आप 2 चम्मच लगभग गेहूँ का आटा डाल दीजिएगा। इससे भी आपकी रेसिपी बहुत ही फ़ायदेमंद होगी, रामबाण होगी। अगर आप छोटे बच्चों को देना चाहते हैं, बुजुर्ग को देना चाहते हैं जिनके मुँह में दाँत नहीं है, तब जब ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करें, उन्हें हल्का सा ठंडा करिए और मिक्सर जार में डालकर उनका बारीक पाउडर बना लीजिए। इससे क्या होगा, जब आप ड्राई फ्रूट्स बनाकर इसकी रेसिपी तैयार करेंगे ना, तो छोटे बच्चों को दें या फिर बुजुर्ग को दें, उन्हें निगलने में आसानी होगी। यहाँ पर हमने मसाला को अच्छे से भून लिया। आप देख रहे हैं ना, मसाला को हमने भूनकर एकदम ब्राउन कर लिया था। तो पहले थोड़ा-सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे कि लम्स गाँठें बिल्कुल ना पड़े। फिर इसके बाद आप ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल दीजिएगा। इसे हल्का-सा पतला ही रखना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये हल्की-सी गाढ़ी होती है। तो ज़रूरत के हिसाब से हमने पानी डाल दिया। आप देख रहे हो उबाल आनी शुरू हो गई है। फिर आपको स्वाद के लिए आपको यहाँ पे ऐड करना है, डाल देना है गुड़। चीनी की यूज़ आपको बिल्कुल नहीं करना है, तो हम गुड़ का बूरा डालें। आप गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन जब गुड़ डालें तो गुड़ को छोटे टुकड़ों में तोड़कर डालें जिससे आसानी से जल्दी से मिक्स हो जाए। गुड़ का बूरा डालकर हमने अच्छे से मिला लिया और जो हमने ड्राई फ्रूट फ्राई किया था ना, उसे भी हम डाल देंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स अभी आपको साबुत दिख रही है, लेकिन जब आप बुजुर्ग को देंगे ना, जिनके मुँह में दाँत नहीं है ना, तो उन्हें निगलने में आसानी नहीं होगी। तो इसलिए ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद आप इनका पेस्ट बना लीजिएगा, अगर छोटे बच्चे बड़े बुजुर्ग को देना चाहते हैं। अच्छे से हमने यहाँ पे 1 मिनट के लिए पका लिया है। ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमने सारी चीज़ों को पहले से भून कर रेडी कर लिया था। गैस को हमने बंद कर दिया, हल्का सा ठंडा हमने कर लिया। करके हम बाउल में निकाले। आप देख रहे हैं ना,
गाढ़ी भी हो गई, कलर भी एकदम मौसम आया है। एकदम रामबाण नुस्खा बता रहे, आज तक आपको यूट्यूब पे किसी ने भी नहीं बताया होगा। तो जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, पूरी ठंड आपको ठंडी से बचा के रखेगा, एकदम मस्त मौला बन के रहेंगे। इस रेसिपी को लेना कैसे है, तो आप इसे दिन में किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन अगर सुबह के टाइम लेना तो ज़्यादा फायदा देगी। लेकिन जब भी लें इसे गर्म करके लें, और जब आप इसे गर्म करके लें ना तो ऊपर से आप आधा चम्मच देसी घी और डाल दें। ठंडा बिल्कुल नहीं लेना है, गर्म लेना है, और कोशिश करिए आप इसे सुबह की टाइम लें, बस एक ही बार लेना है। पसंद आई, अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कर दीजिएगा, लाइक वाले बटन को जरूर क्लिक करिएगा। फर्स्ट बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।